दोस्तों इसका टाइमिंग चेन ख़राब है। विक्रांता बाइक है V15 और हम इसका टाइमिंग चेन चेंज करेंगे और किस पोजीशन से खुल रहा है दिखा रहे हैं आपको। सारे बोल्ट हैं ये टोटल। ये कॉइल है इसकी जिससे करंट पास होता है। स्पार्क प्लग की कॉइल है कॉइल, ये लगता है इसके अंदर स्पार्क प्लग के अंदर। ठीक है दोस्तों, ये देखो प्रॉपर तरीके से खोलेंगे अभी नट बोल्ट सारे। इसके ना टैपेट भी हमने सेट करके देख लिया, ये टैपेट होता है। मैं एक बार आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। देखो टैपेट कैसे काम करता है, एक बार दिखाता हूँ मैं आपको। क्या हुआ?